Hi guys, welcome back to our channel That Wandering Couple. As you have seen in our last vlog that we are in South Goa now and today we are off to explore a beautiful destination in Goa. हम जा रहे हैं दूधसागर फॉल्स. This is the road that we are taking through the forests and we are going to a place called Kulem. वहाँ से दूधसागर फॉल्स के लिए टिकट मिलता है, तो अभी हम उधर जाएंगे और आपको अभी हम दिखाते हैं हाउ द रोड लुक्स लाइक. इट इज़ एब्सोल्यूट ट्रीट टू द आईज, सो जस्ट लुक एट द व्यू. दूधसागर फॉल्स वेस्टर्न घाट्स में सिचुएटेड है और ये भगवान महावीर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर है. यहाँ जाने के लिए हमें कुलेम से टैक्सी लेनी पड़ती है. ये बोलेरो या सिमिलर टाइप की व्हीकल्स होती हैं जो ऑफ रोडिंग के लायक होती हैं. वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर रास्ता जो है पूरी तरह से कच्चा है और इसीलिए वहाँ से बोलेरो लेना पड़ता है टैक्सी स्टैंड से. अभी हम पहुंच चुके हैं दूधसागर फॉल्स के पार्किंग एरिया में. तो यहाँ पे बहुत सारे छोटे छोटे पार्किंग एरियाज बना हुआ है. सो दिस इज़ वन ऑफ द पार्किंग. यहाँ पे हमारे पहले भी बहुत सारी गाड़ियाँ पार्क की और यहाँ पे हमने अपनी गाड़ी पार्क किया है. इसके आगे ही थोड़ा सा आगे जाके टिकट काउंटर है. अभी उधर जाके हम टिकट लेंगे और पार्किंग के लिए दे आर चार्जिंग 100 रुपीज़. तो अभी आगे चलते हैं और देखते हैं. वी आर क्वाइट एक्साइटेड फॉर द ट्रिप. चलते हैं. टिकट काउंटर पे पहुंच के हमें टोकन लेना पड़ता है गाड़ी के लिए. ये आप एज अ प्राइवेट व्हीकल आई मीन फॉर योर सेल्फ भी लेके जा सकते हैं, पूरा जीप हायर करके, जिसका कॉस्ट है 3500 रुपीज़, या इसे 7 लोग शेयर करके भी लेके जा सकते हैं. हम लोग शेयरिंग के लिए वेट कर रहे थे और इसीलिए हम लोग और भी मेंबर्स को ढूंढ रहे थे. अभी हम लोग पहुंच चुके हैं यहाँ पे टिकट काउंटर पे और सबसे पहला काम है लाइफ जैकेट लेने का. अपना ग्रुप बना लिया है हमने 7 लोगों का, बिकॉज़ जीप के लिए मिनिमम 7 लोगों की रिक्वायरमेंट रहती है. और लाइफ जैकेट का कॉस्ट है कुछ 40 रुपीज़ पर पर्सन. टिकट का कॉस्ट फॉर दी जीप इज़ अराउंड 500 रुपीज़ पर पर्सन और कुछ एंट्री का कॉस्ट है जो हमें 100 रुपीज़, तो वो वहाँ पे देना पड़ेगा. और अभी हम निकलेंगे अपने जीप से टूवर्ड्स दी ऑफ रोडिंग एक्सपीरियंस टू दूधसागर फॉल्स. तो यहाँ पे जीप्स का पार्किंग है और यहीं से जो जीप्स लगी रहती हैं उन्हीं में बैठ के जितने भी टूरिस्ट हैं वो दूधसागर फॉल के तरफ जाते हैं. अभी हम लोग अपने जीप के तरफ जा रहे हैं टूवर्ड्स दी प्लेस वेयर इट इज़ पार्क. आएगा तुमको एकदम. कहाँ बैठे? सो हम लोग अभी निकल चुके हैं टूवर्ड्स आर दूधसागर फॉल का एंट्रेंस. सब मिट्टी आता है अंदर बाद में, इसलिए ऊपर जाना है. और ये है वो रास्ते जहाँ से हम लोग जा रहे हैं. बहुत पहले की बात है. हम करेंगे वहाँ पे जैकेट लेने का है. देखो आप पानी में गए, जैकेट नहीं लेके गया. ये है यहाँ का चेक पोस्ट. सो एंट्रेंस टू दी फॉरेस्ट. इस चेक पोस्ट पे बहुत ही स्ट्रिक्ट चेकिंग होती है इन टर्म्स ऑफ कि यहाँ से अंदर जितना भी प्लास्टिक का बॉटल्स हम लेके जाते हैं उनके ऊपर बाकायदा मार्किंग किया जाता है और उतनी ही बॉटल्स हमें वापस लानी पड़ती है. अंदर प्लास्टिक फेंक नहीं सकते हैं और ये चीज़ हमें बहुत पसंद आई बिकॉज साफ़ सुथरा काफ़ी करके रखा है इन्होंने. एंट्री हो चुकी है अभी और हम लोग आगे बढ़ रहे हैं टुवर्ड्स दी जंगल. पीछे अरनी बैठी हुई है. जंगल में से जा रहे हैं हम लोग. तो हम लोग देख ही सकते हैं फॉरेस्ट के रास्ते इतने खराब है.
कि यहाँ पे अपन अपनी गाड़ी नहीं ला सकते, इसीलिए ये बोलेरो से जाना पड़ता है। तो हम लोग अभी नीचे की तरफ जा रहे हैं एंड ये है डेविल्स कैनियन। बहुत ही सुंदर है। सामने से वीडियो लो हमारा बंदे को चल के जाना है। तो हम पानी के बीच में से अभी निकल रहे हैं एंड दिस इज एक्सट्रीमली ब्यूटीफुल। तो हम लोग एक रिवर स्ट्रीम के अलोंग जा रहे हैं। ये रास्ता पूरा रिवर स्ट्रीम के अलोंग है। यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं पूरे जो पत्ते भी है पौधों के वो पूरे लाल हो चुके हैं बिकॉज ऑफ दिस रेड सॉइल। गाड़ियों की क्रॉसिंग। यहाँ पे क्रॉसिंग के लिए वेट कर रहे हैं। अभी हम पहुंच चुके हैं दूधसागर फॉल के एकदम सामने। तो जो बोलेरो हमें लेके आई थी वो यहाँ तक आती है। अभी हमें थोड़ा सा आगे जाके ट्रेक करना पड़ेगा और ट्रेक करके हम आगे बढ़ेंगे इसी रास्ते से। ये है रास्ता और जाएंगे एकदम दूधसागर फॉल्स के पास। तो अभी हम जा रहे हैं टुवर्ड्स दूधसागर फॉल्स। दिस इज द वे। काफ़ी स्टीप सीढ़ियाँ है। दिस इज हाउ द ट्रेल लुक्स लाइक एंड ये पूरा रास्ता क्रॉस करके हमें जाना है। साइड में से ऐसे हम रिवर देख सकते हैं, एक पहाड़ी रिवर जो इसी के हमारे ही साथ साथ चलते हैं। वैसे हम ऑन आवर वे यही रिवर क्रॉस करके आए हैं। तो यहाँ पे एक छोटा सा ब्रिज है जिसके थ्रू हम जा रहे हैं। यहाँ पे एक ब्यूटीफुल वाटरफॉल है जो जाती है हमारे ही साथ। अभी हम जा रहे हैं और आगे टुवर्ड्स दूधसागर फॉल्स। तो पहले हम उस पॉइंट पे जाएंगे और फिर इधर आके फोटोग्राफी करेंगे। एक्सपेक्टेडली वहाँ पे जब हम आएंगे तब पूरा खाली हो जाएगा ब्रिज। तो हम लोग अभी जा रहे हैं आगे और वहाँ से मेरे को आ रही थी ट्रेन की आवाज़। ये रास्ता जाता है टुवर्ड्स दूधसागर फॉल। यहाँ पे भी एक वाटर बॉडी है, वाटर स्ट्रीम है इनफैक्ट, एक छोटा सा, बहुत ही प्यारा है। तो हम लोग अभी बढ़ते हैं आगे। तो वी आर ऑन आवर वे टू द दूधसागर फॉल्स और बहुत बंदर से इधर उधर। तो इफ यू आर कैरिंग एनीथिंग बी केयरफुल। आई एम जस्ट वेटिंग। या मैं वेट कर रही थी, बंदर को पहले क्रॉस करने दिया मैंने। ये बहुत सुंदर ट्रेल है। ऑल अलोंग एक सुंदर नदी आती है हमारे साइड में से। बहुत ठंडा है अभी। आई थिंक गोवा इज टू हॉट बट ये एरिया काफी कूल है। अब और एक ब्रिज क्रॉस कर रहे हैं और आगे जा रहे हैं। Wow, this is amazing.
वेलकम टू दूधसागर फॉल्स। नाउ दिस इज द लास्ट स्ट्रेच। ये रास्ते से हम अभी जा रहे हैं टुवर्ड्स द बेस ऑफ द दूधसागर फॉल्स। मॉनसून में ये और ग्रैंड रहता होगा, बट अभी इट्स टुवर्ड्स द बिगिनिंग ऑफ द समर्स, सो उतने पानी नहीं है, बट स्टिल इट्स सो ब्यूटीफुल। हम लोग अभी बैठे हैं दूधसागर फॉल में और यहाँ का पानी बहुत ही ठंडा है, अमेजिंग लग रहा है। हम लोग अपना पाँव पानी में डाल के बैठे हैं। नहाने का कोई प्लान नहीं था हमारा बिकॉज काफ़ी धूप है, तो हमें लग रहा था काफ़ी गर्मी हो जाएगी, बट हाँ काफ़ी प्लेजेंट है। हम लोग छाव में बैठे हुए हैं अभी और कर रहे हैं। एंजॉय कर रहे हैं। बहुत मज़ा आ रहा है यहाँ पे। ये जो ब्रिज है, ये ब्रिज से चेन्नई एक्सप्रेस का शूटिंग हुई थी। तो ऊपर जो ब्रिज दिख रहा है वहीं से चेन्नई एक्सप्रेस की शूटिंग हुई थी। तो हमारे पास अभी है 1.5 घंटा, तो 1.5 घंटा तो जिसमें से आधा घंटा निकल चुका है पहुंचते। तो अभी हम और आधा घंटे इधर रुकेंगे और उसके बाद हम जाएंगे अपने बोलेग्रो को तरफ। यहाँ का पानी इतना साफ है कि मेरे को अपने पाँव अभी भी दिख रहे हैं। यहाँ काफी नीचे डाल दिए मैंने पाँव, लेकिन अभी भी दिख रहे हैं। बहुत ही साफ पानी है, और ग्रीन कलर की पानी। बहुत ही ब्यूटीफुल प्लेस है। एकदम एकदम फिल्मी टाइप की प्लेस है। Can you see the train on that bridge? We were lucky enough to spot a train as well. यहाँ पे बहुत सारे लाइफ गार्ड्स है एंड सब लोगों को लाइफ जैकेट दिया जाता है, सो इवन इफ यू डोंट नो स्विमिंग यू कैन कंफर्टेबली स्विम ओवर हियर। वी जस्ट हैड अ वंडरफुल टाइम एट दूधसागर फॉल्स। सो अभी आप जाएंगे अपने गाड़ी के पार्किंग की तरफ इसी सेम रास्ते से। ट्रिप टू दूधसागर फॉल्स। यहाँ पे हमने बहुत एंजॉय किए। पानी काफ़ी ठंडी है एंड वो वाटरफॉल, इवन इफ दिस इज समर्स बट वाटरफॉल में अभी भी काफ़ी पानी है, सो वी एंजॉयड इट अ लॉट। अभी हम जा रहे हैं, दिस इज समवेयर मिडवे ऑन अ ट्रेक बैक टू द कार पार्किंग एरिया। और काफ़ी आप देख ही सकते हो कितना मैं स्वेटी हो गई हूँ क्योंकि बहुत गर्मी है और बहुत चल के जाना पड़ रहा है। सो आई होप आपको अच्छा लगा हमारा ट्रिप। तो इफ़ यू आर इन गोवा, बी इट नॉर्थ गोवा और साउथ गोवा, दिस इज़ अ मस्ट विजिट बिकॉज ऊपर से ट्रेन भी जाता है, सो विच इज़ अगेन इट मेक्स इट एंटायरली अ वेरी ब्यूटीफुल साइट।
तो यू मस्ट कम टू द प्लेस, वी रिकमेंड दिस प्लेस। एंड मिलते हैं आपको अगले लोकेशन पे एक नेक्स्ट ब्लॉग पे। तब तक बाय बाय, एंजॉय, कीप वंडरिंग।